ए मिट्टू। हाँ मिट्टू। मिट्टू। ए मिट्टू। मिट्टू। तो गाइज जिसने अभी तक मिट्टू के न्यू केज वाला वीडियो नहीं देखा जाके देख लेना गाइज। ऑलमोस्ट पुराने केज का ही सामान है, बस केज न्यू। और ये मस्त लग रहा है गाइज, देखो पहले उसमें ज़्यादा बैठ सकता था ऊपर, अभी बैठने के लिए गाइज कम जगह हो गया बिकॉज ये देखो होम शेप में पूरा। और मेरे को गाइज बहुत अच्छा लगा भाई, वैसे वो भी जंग लग गया था इसलिए गाइज। थोड़ा थोड़ा मिट्टू को दिक्कत होती उतरने में बिकॉज ये बाहर की साइड से थोड़ा, इसलिए बट कोई नहीं गाइज। वीडियो को फ्लिकिंग मारा यार। है मिट्टू। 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 जमरूक से खानी। मिट्टू। मिट्टू। पप्पा। है मिट्टू। हाँ मिट्टू। पप्पा। हाइट गाइस बढ़ गया है मिट्टू का। तो गाइस मिट्टू यहाँ पर टाइम पास करके यहाँ फिर से आ चुके हैं, उतर भी रहा है फिर से। मिट्टू। है मिट्टू। मिट्टू। हाँ मिट्टू। ऐसे पिछला और डंडी भाई पूरी खराब हो गई हो। मिट्टू।